टनल की फ्लूइड है जिसका शाहरुख भाई काम कर रहे थे। हम पूछेंगे शाहरुख भाई को कौन सा काम कर रहे हैं। शाहरुख भाई, हाँ बोलो भाई। इसमें क्या काम कर रहे हैं? इसमें एसी का काम हो रहा है भाई। एसी का काम करने के लिए इतना सब खोलना पड़ता है? हाँ भाई। हाँ, हाँ, कितना टाइम लगता है इसका काम करने के लिए? 4 घंटा। 4 घंटा लगता है। और इसमें मतलब प्रॉब्लम क्या हो रही थी? मतलब कूलिंग नहीं आ रहा। कूलिंग नहीं आ रहा था, तो कूलिंग अभी कैसे लाएंगे आप? सर्विस करके आ जाएगा? हाँ। ठीक है ठीक है ठीक है। इसका खर्चा कितना जाता है? 2500। 2500 जाता है सिर्फ? 2500 में सर्विस होता है ना सिर्फ? हाँ। अच्छा, और पार्ट वगैरह जो लगेगा एक्स्ट्रा रहेगा ना? हाँ। ठीक है, ओके।